इसके ऊपर ज्यादा पैसे खर्च करने की आवश्यकता नहीं है, तो आपके लाखों रुपए बच सकते हैं। तो यही काम ये वीडियो करेगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपके बहुत सारे पैसे जो है वो बच सकते हैं। सिर्फ आपको वीडियो पूरा देखना है और आपके साइट के कंडीशन अनुसार जो पॉइंट्स बताए गए हैं उनका इस्तेमाल कर लेना है। तो यहाँ पर पहला पॉइंट आ जाता है जो कि है वॉल थिकनेस। दीवारों की मोटाई जितनी ज्यादा होगी उतना ही आपको ईंटों के ऊपर खर्च जो है वो ज्यादा आता है। इसके लिए आपको लेबर भी ज्यादा लगता है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, आपके घर की जो बाहरी दीवारें है उनकी मोटाई आप 9 इंच रख सकते हो और जो अंदरूनी दीवारें हैं उनकी मोटाई आप 4